दोस्तों, ये गाय डिलीवरी बॉय का काम करती है और पिज्जा डिलीवरी करने जा रही होती है। तभी कुछ हरामी बंदर गाय का पीछा करने लगते हैं और गाय को रास्ते में रोक लेते हैं और परेशान करने लगते हैं। फिर गाय ये सब देखकर रोने लगती है और पुलिस को फोन कर देती है। पुलिस आती और गाय पुलिस को सारी बात बताती है और पुलिस वाले गाय की बात को मान लेते हैं और उन हरामी बंदरों को पकड़कर ले जाते हैं। ये क्या अभी तक आप लोगों ने इस मासूम गाय के लिए सब्सक्राइब नहीं किया है?